Hello friends and my dear students. Today I am here not with confusing words, not with the words having similar meanings, and not with words which can be used in place of one another. But I am here with a small tip regarding spellings. I am sure each one of us must have got confused at some point of time between the words having IE and EI. For example, believe, achieve, retrieve, sieve, deceive, perceive. So here's a small tip. Among all these words which have IE or EI in them, we have to see what comes just before EI or IE. If the words have C, they will have EI after C, and if the words do not have C, then they will have IE. Whenever you are confused, you just have to see IE से पहले C आ रहा है या और कोई लेटर आ रहा है. जिन वर्ड्स में IE या EI से पहले C होता है उसमें EI होता है और बाकी वर्ड्स में IE होता है. लेकिन मुझे श्योर है कि बहुत से लोग मुझसे ये कहना चाहेंगे कि अब यही कैसे याद रखें कि C के साथ क्या होता है और बाकी वर्ड्स में क्या होता है. कई बार हम इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं. तो इसको याद रखने का भी मेरे पास एक नुस्खा है कि आप जब याद रखें EI, आई एम श्योर सबको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर तो पता ही होगा, ABCDEFGHI. तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में E के बाद ही I आता है. तो करेक्ट अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर है EI, C फॉर करेक्ट. तो C वाले वर्ड्स में आएगा EI और जिन वर्ड्स में C नहीं आता है उनमें आएगा IE. एक और तरीका है जिससे मुझे याद रहता है कि किन वर्ड्स में क्या आएगा, वो है कि मैंने बहुत पहले एक कोटेशन पढ़ी थी, हाउ कैन आई बिलीव यू व्हेन बिलीव इटसेल्फ हैज़ अ लाई इन इट. कि मैं आपका विश्वास कैसे करूं जब विश्वास वर्ड में, बिलीव वर्ड में ही एक लाई छुपा है, एक झूठ छुपा है. और आई एम श्योर सबको झूठ वाले लाई की स्पेलिंग ज़रूर याद रहती होगी, LIE. तो अगर हमें ये याद रहेगा कि बिलीव में LIE होता है और करेक्ट अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर करेक्ट विद स्टार्ट्स विद C, करेक्ट अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर EI होता है, तो हम ये कभी नहीं भूलेंगे कि C वाले वर्ड्स में EI और बाकी वर्ड्स में IE होगा. तो ये था एक छोटा सा टिप जिससे कि आपको शायद स्पेलिंग लर्निंग में कुछ हेल्प मिले. इसी तरह के और टिप्स, ट्रिक्स और अमेजिंग फैक्ट्स लेकर मैं आऊँगी अगले वीडियोस में, जिस सीरीज़ का नाम है आई लव कन्फ्यूजन्स. थैंक यू सो मच. कीप वॉचिंग.